हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। आज आपको पापा की परियों के कुछ ऐसे कारनामे दिखाने वाला हूँ जिनको देखकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। तो आइए बिना समय गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी जरा इन पापा की परी को ही देख लो, क्या दिमाग लगाया। ये पापा की परी कहीं से आ रही थी, उसे रास्ते में एक लोहे का पाइप रखा हुआ मिला। फिर देखो इसने क्या दिमाग लगाया रास्ता पार करने का। ये तो हद हो गई मेरे भाई, ऐसे कौन करता है। अब ये पापा की परी को ही देख लो, क्या शान बान में लड़ाई करने जा रही है। लेकिन आगे जो हुआ उसे देखकर सिटी पिटी ही गुल हो गई। क्या आपने कभी पापा की परियों को ट्रेन से टकराते हुए देखा है? अगर नहीं देखे हैं तो ये देख लो। जिनको मास्क लगा के खाने में दिक्कत होती है ना, तो इन पापा की परियों से कुछ सीख लो। क्या गजब का दिमाग लगाया है। अरे ऐसे कौन कसरत करता है भाई, ये तो बस पापा की परियों से ही हो सकती है। ये रहा ऑमलेट पलटने का देसी जुगाड़। ये पापा की परी सेल्फी खींच रही थी, तब कुछ ऐसे हुआ इनके साथ। लो अब खूब खींचती रहो सेल्फी, मोबाइल तो गया 500 फुट नीचे। आप लोगों ने तो आइसक्रीम बहुत खाए होंगे, लेकिन ऐसे कभी आइसक्रीम नहीं खाए होंगे। ये आइसक्रीम खाने का देसी जुगाड़ है रे बाबा। अब ये पापा की परी को ही देख लो, क्या गजब फिसलते हुए आ रही है। इन पापा की परी को देखकर तो ऐसे लग रहा है जरूर इनको घर में मार पड़ी होगी, नहीं तो ऐसे कसरत कौन करता है भाई। आपको क्या लग रहा है, ये पापा की परी डोला सोला बनाने जा रही है? नहीं। अब जरा इनकी हरकत देखो। अब ये पापा की परियों को भूत सवार था इस पार से उस पार जाने का, तो लगा दिया अपना दिमाग। जॉब तो खाई में बहुत दिमाग लगाती है। ये पापा के परी तो आए थे बोतू के साथ एक सेल्फी खिंचवाने के लिए, लेकिन ये बोतू भाई को पापा की परी पसंद ही नहीं आया। अब जरा इन मोहतरमों को ही देख लीजिए, अपने पति को जगाने के लिए कैसे नींबू का रस दे रही है। मुंह में नींबू का रस देने के बाद भी पति नहीं जगा, फिर अपने से नींबू का रस ट्राई करने लगी, और देखिए क्या हुआ रिएक्शन। अब जरा इन परियों को देखो, कैसे चाचा जी को लेकर धड़ाम से ले गिर जाती है। अब चाचा जी खुद शॉक्ड है, आखिर हुआ क्या। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आप लोगों को थोड़ा से भी अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।